Hello students, today we are going to learn NCERT solutions for class 6 subject English unit 9 and the lesson name is desert animal. Okay, lesson name is deserts animal. Deserts mean रेगिस्तान, animals means जानवर यानी रेगिस्तान के जानवर. Okay, then first question is given, how do desert animals survive without water? means जितने भी रेगिस्तानी जानवर होते हैं वो बिना पानी के कैसे रहते हैं या वहाँ पर कैसे सरवाइव करते हैं. द आंसर इज डिजर्ट एनिमल मेक इट्स पॉसिबल टू सर्वाइव विदाउट वाटर फॉर डेज. जो रेगिस्तानी जानवर होते हैं वो वहाँ पर सरवाइव होते हैं. फॉर इंस्टेंसेस गर्बिल स्टे अंडर होल्स टू कीप देमसेल्फ कूल. जो गर्बिल्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक छोटे से होल के अंदर रहते हैं जो अपने आप को ठंडे रखते हैं. ओके, बीटल्स कीप ड्रॉप ऑफ वाटर्स. ओके, जो बीटल्स होते हैं वो ड्रॉप ऑफ वाटर्स मतलब छोटे छोटे पानी के बूंद से वो जिंदा रहते हैं. ओके, मॉइस्चर ऑन देयर लेग्स एंड देन लिफ्ट हाउस ड्रॉप इनटू द एयर. ओके, जो क्या होते हैं वो अपने पैर को मॉइस्चर कर रहते हैं, थोड़ा भीगा रखते हैं. ओके, इसी तरह वो ज़्यादा टाइम तक जिंदा रहते हैं. द ड्रॉप ट्रिक डाउन इनटू देयर माउथ. ओके, जो ड्रॉप होते हैं पानी के उनके मुंह में जाता है तो उसी से वो अपने प्यास बुझाते हैं और इसी के चलते वो ज़्यादा टाइम तक रेगिस्तान में जिंदा रहते हैं. ओके, क्वेश्चन नंबर 2, हाउ डू मैंगोज किल स्नैक्स? मैंगोज मीन्स नेवला. ओके, नेवला जो होते हैं सांप को कैसे जान से मारते हैं? द आंसर इज मंगोज किल स्नैक्स विद देयर क्विक रिएक्शंस. ओके, जो नेवले होते हैं वो अपने क्विक काफ़ी फुर्तीले शरीर से उस जानवर को क्या करते हैं, जान से मार देते हैं. थ्रू विच दे डॉज द स्नैक इच टाइम्स द स्नैक स्ट्राइक. ओके, वो क्या करते हैं, हर बार जो सांप होते हैं उनको डसते हैं, जो सांप होते हैं उनको काटते हैं, जो नेवल होते हैं उनको काटते हैं. ओके, दे कीप डॉडिंग द स्नैक अंटिल इट्स गेट कम्प्लीटली टायर्ड एंड देन दे डाइव ऑन टू किल द स्नैक्स. वो हमेशा लड़ते रहते हैं. ओके, लड़ते लड़ते जब तक वो सांप थक नहीं जाता तब तक वो लड़ते रहते हैं और लास्ट में क्या करता है, जो नेवला रहता है उसको जान से मार देता है. क्वेश्चन नंबर 3, हाउ डज द हम्प ऑफ द कैमल हेल्प देम टू सर्वाइव व्हेन देयर इज नो वाटर? मीन्स जो कैमल, जो ऊँट के कुबड़ होते हैं उनको बिना पानी के कैसे सर्वाइव करने में वहाँ पे हेल्प करता है? द आंसर इज द हम्प ऑफ द कैमल आर फुल ऑफ फैट्स. जो ऊँट के कुबड़ होते हैं वो क्या होता है, फुल ऑफ फैट से भरे होते हैं. ओके, दिस फैट न्यूरिशेस द कैमल व्हेन फूड इज लेस. ओके, और जो एक फैट हैं वो क्या करते हैं, उस ऊँट को काफ़ी एनर्जी देते हैं. ओके, व्हेन फूड इज लेस, जब भोजन काफ़ी कम होता है तो उससे वहीं से एनर्जी आता है और उसी के चलते वो काफ़ी टाइम तक जिंदा रहते हैं. ओके, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल. थैंक यू सो मच.